कितना बज रहा है? 35 मिनट नहीं हो जाएगा, 4:35 तब तक नहीं उसका ये होगा 150 एक्सपी। यहाँ पे सेकंड का तो कोई नोट नहीं होता है ना, इसलिए सेकंड का अगर नोट होने लगेगा ना तब जाके वो 150 एक्सपी तब नोट किया जाएगा। सेकंड का नहीं होता, उतना 1-2 मिनट का इधर-उधर नहीं करते। लेकिन हमको अभी नहीं पता था कि कितने बजे आई नहीं आई, नहीं वो नहीं समझ में आ रहा था। इसलिए वैसे टाइम वो बता देती हैं, सबसे पहले टाइम नोट करके आती हैं। लेकिन आज पता नहीं टाइम नहीं नोट किया। बोली भी नहीं कि आधा घंटा दे रहे हैं कि उसका लाइव चालू होने वाला है। अरे! हिचकी, हिचकी, हिचकी। आधा घंटा किया होगा, श्वेता जी ने मेरे से बहुत देर में आई थी। वही तो मैं बोल रही हूँ, बोल नहीं वो बोल देती है ना। आज बोला नहीं कुछ कुछ उन्होंने, तो इसलिए मुझे लगा कि क्या हुआ, क्या बात हुई, इसलिए। क्योंकि बाई का इशारा ऐसे वो कर दी तो इसका मतलब वही आधा ही घंटा हुआ होगा। अरे बोली वह 30 मिनट दे रही है, रात में 1 घंटा दूंगी। अच्छा ये बात, हम उतना खोज रहे हैं मैसेज के ऊपर में कुछ मैसेज है। इसमें जो बड़ा बड़ा मैसेज आता है ना, तो वो पीछे वाले मैसेज को इतना पीछे कर देता है, वो नहीं समझ में आ रहा था। आपकी हिचकी कंटिन्यू, ये भगवान, ये हिचकी खाली वीडियो मेरे को आ रहा है बस। स्टार्ट होने वाली है, अच्छा ठीक है, अपनी हिचकी कंटिन्यू करो। किसी किसी को प्यार हो गया, प्लीज किसी से आप तो, वह अपना टाइम लिख देती है कमेंट, वही तो आज नहीं लिखा था ना इसलिए। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। यस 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 यस, थैंक यू थैंक यू। हिचकी लाइव प्लीज, पूरा लाइव हिचकी नहीं न रह सकते। मेरा ब्लू हटा कर देखो आईडी शो होता है कि नहीं। अभी ब्लू हटाएं क्या? एक सेकेंड, हटा दिया मैंने ब्लू। हो रहा है? हो रहा है कृति दीदी, आपका मतलब ये कमेंट शो हो रहा है आपका। हाँ हो रहा है, सो दे दो फिर से बोलो। हाँ लेकिन हाइड हो गया, मैसेज हाइड हो रहा है आपका। मेरा बेटा टीवी देखते देखते सो गया। हाँ, ऑटो क्लिकर में एक जैसा मैसेज होता है ना, इसलिए शो नहीं होता। वैसे हाथ से भी अगर एक जैसा मैसेज करेंगे उसमें भी शो नहीं होता है। नो स्टॉप हिचकी यू। हो गया। ये भगवानी, हिचकी ने तो मेरी जान ले लिया। 4 या 5 मिनट में मेरा 150 दिखेगा।